नाक बिल्कुल जाम हो गई है और गले में कफ जम रहा है तो घर पर ये 3 सिंपल स्टेप्स करिए। दिन में 2 से 3 बार गर्म पानी में थोड़ा विक्स या अजवाइन डालकर इसकी भाप लें। इससे नाक खुलती है और जमे हुए कफ को ढीला करने में मदद करता है। नंबर 2, गुनगुने पानी में आधा चम्मच नमक डालकर दिन में 2 से 3 बार गरारे करें। इससे गले की सूजन और कफ कम होता है। नंबर 3, 1 चम्मच शहद और थोड़ा अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 से 3 बार लें। इससे गले की इरिटेशन कम होती है और कफ पतला होकर निकलने में मदद मिलती है।